तो हेलो दोस्तों, आज हम लाए हैं आपके लिए नया वीडियो। ये है रॉयल एनफील्ड 350 क्लासिक का न्यू मॉडल 2024 मॉडल है BS6। इसका हमने चैन स्पॉकेट चेंज कर दिया हैगा, पीछे के डिस्क पैड और इंजन ऑयल खुला हुआ है और गाड़ी कर रहे हैं सर्विस। तो आप लोगों को चैन स्पॉकेट चेंज कैसे करते हैंगे और डिस्क पैड बदलते कैसे, इसका सिंपल तरीका और अच्छा तरीका स्टेप बाय स्टेप हमने वीडियो बनाया है इसकी। आप लोगों को वीडियो देखना हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि हम जब भी अपना वीडियो अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन वगैरह मिल जाए और आप लोग भी कुछ सीख सकें फ्री ऑफ कॉस्ट, फ्री ऑफ कोर्स। ठीक है दोस्तों, अपना चैनल पॉकेट कंपनी का है, 2000 रुपये प्रिंट है इसकी, 290 रुपये क्या है अपना डिस्क पैड और इंजन ऑयल चेंज करेंगे हम। ठीक है गाइस, और आप लोग चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।